इसके बाद वो भूतिया चिड़िया टुनटुनी का पीछा करती है। हे भगवान, मेरा पर्स कहाँ गया? उसमें तो मेरे बहुत सारे पैसे थे। अरे इतना बड़ा पर्स, और ये काफी खूबसूरत भी है। ये तो मेरे पास होना चाहिए। अभी जाकर इन चिड़ियों से ये पर्स छीन लेती हूँ। दोस्तों, इसका पूरा स्टोरी देखना है तो प्लीज़ हमारे चैनल पर जाके स्टोरी देख लीजिए। एंड हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।